देख सकते हो दोस्तों, सोनी का जो एक्सप्लोड मॉडल है, यहाँ पर 500 वाट का। यहाँ पर ये जो है फुल्ली तरीके से जो है डेड था। यहाँ पर जो प्रॉब्लम बन रहा था इसका, इसके जो है ट्रैक है यहाँ पर, ये ट्रैक यहाँ पर शॉर्ट हो चुके थे, जिसके कारण यहाँ पर जो है रेड इंडिकेटर ब्लिंकिंग कर रहा था। और इसकी जो एसएमडी आईसी है, इसको यहाँ पर प्रॉपर वोल्टेज ना मिलने के कारण यहाँ पर ये अच्छे तरीके से चल नहीं पा रहा था। और यहाँ पर जो इसकी डुअल सप्लाई जो होती है 35035 3030 की, ये सप्लाई यहाँ पर नहीं बन पा रही थी, जिसके कारण ये प्रॉपर वर्क नहीं कर पा रहा था। तो चलिए इसमें मैं यहाँ पर अभी सप्लाई दे देता हूँ। तो मैं यहाँ पर पावर दे दिया है। जैसे मैंने यहाँ पर पावर दे दिया है, तो देख सकते हो आप यहाँ पर ग्रीन इंडिकेटर जो है वो जल चुका है। और यहाँ पर जो है बहुत ही अच्छी तरीके से ये वर्क करने लगा है दोस्तों। तो इस तरीके से इसका पावर आपने पहले ओके करना है। ये जो TL494 आईसी है, इसको यहाँ पर चेंज कर देना है। और यहाँ पर कुछ छोटे मोटे कंपोनेंट होते हैं एसएमडी में, इनको भी यहाँ पर रिप्लेस कर देना है। तो बहुत ही अच्छी तरीके से ये रिपेयर हो जाता है दोस्तों। जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करें, और पेज इंस्टा पे देख रहे हो तो पेज को फॉलो जरूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।